हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्टार इलेक्ट्रॉनिक्स की ओर से आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं यामा नेचुरल साउंड स्टीरियो एम्पलीफायर, जिसका मॉडल नंबर है AX496 AX496। 4 चैनल में ये एम्पलीफायर है, स्टीरियो एम्पलीफायर, जिसमें आपको 85 वाट पर चैनल मिलेगा, 85 वाट पर चैनल 8 ओम्स में। और इसका लगभग वेट 9 किलो 500 ग्राम के आसपास इसका वेट है। और फुल वर्किंग अच्छी कंडीशन में मेरे पास ये एम्पलीफायर आया है। और यहाँ देख सकते हैं ये देख सकते हैं टोन कंट्रोलर इसके, यहाँ देख सकते हैं बेस के लिए, ट्रेबल के लिए और बैलेंस के लिए। और ये लाउडनेस वॉल्यूम टोन कंट्रोल द्वारा इसमें लोडनेस है। अक्सर आपने देखा होगा स्विच में लोडनेस, लेकिन इसमें टोन कंट्रोलर में लोडनेस कंपनी ने दिया हुआ है। और रिकॉर्डिंग इफेक्टिंग के लिए ये ऑक्स माइक टेप वगैरह आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ दिखा देता हूँ, ये इसका मेन वॉल्यूम है और ये इसका इनपुट सिलेक्टर वॉल्यूम है दोस्तों। इनपुट सिलेक्टर वॉल्यूम जो भी आप प्रेस करेंगे, टेप, ऑक्स, मिड, CD, DVD, ट्यूनर, फोनो, आप इसमें टर्न टेबल भी चला सकते हैं आसानी से। तो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं इसको चला कर दिखाता हूँ पहले आपको। ये स्टैंड बाई ऑन करेंगे, यहाँ देख सकते हैं टेप सिलेक्टर पे, CD पे, और ये ट्यूनर, फोनो और मिड, ऑक्स। मैंने CD, DVD पे अपना USB प्लेयर लगाया हुआ है। चलिए मैं इसको कोई सॉन्ग चलाकर आपको दिखाता हूँ। ये चैनल है, चैनल B। यहाँ देख सकते हैं इसकी बेस। ये ट्रेबल के लिए, यहाँ देख सकते हैं बैलेंस। लुटे दिल में दिया। और यहाँ देख सकते हैं लाउडनेस वॉल्यूम, यहाँ से देख सकते हैं। तुम्हीं कहे दो अब है जाने अदा, हम क्या करें। ये प्योर डायरेक्ट, आप इसको प्रेस करेंगे स्विच को तो ये बेस, टेबल, बैलेंस वगैरह कुछ काम नहीं करेगा, प्योर डायरेक्ट हो जाता है यहाँ से। ये देख सकते हैं। और ये CD, DVD डायरेक्ट एम्प, जिससे आउटपुट ले सकते हैं। ये देख सकते हैं। किसी के दिल में बस के दिल को। दोस्तों बहुत शानदार आवाज़ है। और ये 85 पर चैनल, 4 चैनल में ये एम्पलीफायर मैं पिछले दिनों अपनी वीडियो में पहले भी डाल चुका हूँ। ये ब्लैक कलर का पीस था वो मेरे पास, और सेम मॉडल आया है। इसका कलर चेंज है, वो ब्लैक था, ये सिल्वर कलर टाइप में है थोड़ा, और अच्छी कंडीशन का है। तो चलिए मैं इसकी बैक साइड और कनेक्शन आपको और दिखाता हूँ। तो देख सकते हैं दोस्तों, ये इसकी बैक साइड है। ये 3 AC आउटलेट दिए हुए हैं। आप 3 प्रोडक्ट कोई भी इसमें लगाकर इस पावर द्वारा इसमें सप्लाई ले सकते हैं। और यहाँ दिखा देता हूँ स्पीकर सेक्शन। जो चैनल A में मैंने 2 स्पीकर लगाए हुए थे, चैनल B में भी आप 2 स्पीकर लगा सकते हैं। और आगे से स्विच कंट्रोल करके इसमें आप चला सकते हैं स्पीकर। यहाँ देख लेते हैं, यहाँ में मॉडल नंबर AX496 और मेड इन मलेशिया का प्रोडक्ट होता है। वोल्टेज सिलेक्टर जो 220 वोल्ट से ये ऑपरेट है। यहाँ इनपुट सिलेक्टर देख लेते हैं ट्यूनर के लिए, और टेप मॉनिटर 1 के लिए, प्ले एंड इन यानी टेप और प्ले इन, आउट और इन के लिए, और मॉनिटर 2 आउट एंड रिकॉर्डिंग के लिए। यहाँ देख सकते हैं ऑक्स, और यहाँ CD, DVD जो मैंने अपना USB प्लेयर इसमें लगाया था। यहाँ फ़ोनो आप चला सकते हैं, टर्न टेबल की ग्राउंड आप यहाँ से ले सकते हैं। तो बाकी तो इसमें इतना ही। चलिए अब प्राइस आपको और बता देता हूँ। तो देखा दोस्तों आपने यामाहा नेचुरल साउंड स्टीरियो एम्पलीफायर AX496, और अच्छी कंडीशन में है, मेरे पास आया है, फुल वर्किंग है, और 85 वाट पर चैनल है। तो किसी भाई ने लेना हो, परचेज़ करना हो, तो मैं इसको देता हूँ केवल 16,000 ओनली, 16,000 रुपये का ही आपको मिलता है। इसको लेने के लिए आप मुझसे मिल सकते हैं या संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।